हेलो दोस्तों, कैसे हैं? स्वागत है आपका अपने चैनल बुलेट दादा में। नया चैनल है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। आपका प्यार मिलेगा तो थोड़ा सा ये चैनल भी थोड़ा आगे ग्रो कर जाएगा, प्लीज़। हाँ, और आज का जो मेन मेरा पर्पज़ है वीडियो बनाने का, जैसे तो आप सब जानते हैं, सब चीज़ें हज़ारों वीडियो हैं, आप लोग भी सब जानते हैं। फिर भी छोटा सा मेरा एक स्टार्टिंग है, तो मैं भी वहीं से स्टार्ट करता हूँ। एक मैंने मंगाया है ये हैंडल बार रोड, आप अच्छे से जानते हैं इसको। इससे रॉयल एनफील्ड बाइक है ये, जो बाइक ज़्यादा वाइब्रेट करता है, जिसका जैसे रॉयल एनफील्ड का करता है, हैंडल बहुत वाइब्रेट करता है, तो उसको लगा देते हैं बीच में, थोड़ा कम हो जाता है। तो फिर इस पर हम अपना मोबाइल होल्डर जो GPS या गूगल मैप के लिए है वो भी हम यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ, मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया था। कैसे मैं आपको इसको इंस्टॉल करके भी दिखाऊंगा। $250 का है ये, 250 रुपये का। ठीक है, मार्केट में पता किया था मैंने, वहाँ भी इतने का था, लेकिन मैं ऑर्डर कर चुका था। क्या है कि ऑनलाइन सब कुछ आराम से मिल जाता है, सब कुछ मिल जाता है, वैरायटी बहुत ज़्यादा है। मार्केट में क्या है, नहीं है। आप सोचें, बहुत चीज़ें नहीं है मार्केट में, है तो फिर हमको मालूम नहीं कहाँ मिलती हैं। ये देखिए, ये है, बड़ा लग रहा था, इसमें यहाँ छोटा लग रहा है। वाह, ये है, देख रहे हैं आप। और ये इसका L की है, ये भी अच्छा है, साथ में है। ठीक है, तो ये हो गया। इसको मैं आपको आगे दिखाऊंगा कैसा लगता है, कैसा दिखता है, और बाइक स्टार्ट करके भी दिखाऊंगा। ठीक है, जो मतलब जिस पर्पज़ से लिया वो सोल्व होता है कि नहीं होता। ठीक है, सब बोलते हैं कि वाइब्रेशन रुकता है हैंडल का इससे, तो देखेंगे। दूसरा है ये है मोबाइल होल्डर फॉर बाइक, आप समझ गए होंगे। ठीक है, आप देखिए ना। और ये इसको, ये भी 250 का है। इसको हम घुमाएंगे ना तो ये देखिए बड़ा हो जाएगा। तो इसको हम कितना बड़ा कर सकते हैं, क्योंकि अच्छा इसकी क्वालिटी अच्छी है। बाकी तो मिलते हैं 100 रुपये 150 रुपये में, लेकिन इसकी क्वालिटी अच्छी है बाकी। ये ठीक है, तो ये तो आप सब जानते हैं इसके बारे में। ठीक है, इसको हम उस पर लगा के देखेंगे। ये भी 250, ये 250। ठीक है, चलिए फिर देखते हैं, चलिए लगाते हैं। तो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है ना, मेरी बाइक, ये बाइक है मेरी रॉयल एनफील्ड। इस पर मैं लगाऊंगा ये अपना हैंडल बार। बाकी ये है दूसरी यामा, इस पर ज़रूरत नहीं है। अगर इस पर हमको यूज़ करना है, जैसे कि ये जो है हमको यूज़ करना है, तो आप देख रहे हैं कि ये देखिए, इसमें ये पहले से है। अच्छा, ये पीछे एक स्पेस जो ना परफेक्ट आ रहा, परफेक्ट इसमें ये आएगा, ये दिख रहा है ना, तो ये परफेक्ट इसमें जाएगा और ये हो जाएगा ऐसे। और रोड की इसमें ज़रूरत नहीं, क्योंकि ये तो बड़ी स्मूथ चलती है सब ये बाइक। ये बाइक ऐसी है, इसको चलाने के लिए काफ़ी दम हम की ज़रूरत है वाकई। तो इसमें आप देखें, इसमें स्पेस नहीं है, तो ये हम रोड जो है ना, इसको यूज़ करेंगे हम ये यहाँ से यहाँ तक। और फिर एक हमको एक तो ये इसको इधर से इसको खिंचाव मिलेगा, तो ये इसका वाइब्रेशन रुकेगा। दूसरा फिर हम यहाँ पे अपना ये जो मोबाइल होल्डर है वो यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। ठीक है, चलिए।
पॉज करो। तो देखिए जैसे हमने ये लगाया ना इधर, ऐसे ही उसको लगा के, ये थोड़ा सा बड़ा इजी लगता है देख के, लेकिन थोड़ा सा बड़ा ध्यान से, हम भी वीडियो देखते तो लगता था बहुत इजी है हर चीज़, लेकिन नहीं भाई बहुत मुश्किल है। तो वीडियो बनाने के लिए इतना तैयारी करनी पड़ती है, कैमरे को फेस करना, बोलना, कोई बच्चों का काम नहीं है वे। चलो तो देखिए ये अभी लग चुका है, ठीक है। इसको थोड़ा आपको देखना है कि थोड़ा टाइट करना है, क्योंकि ये ना हमको ये थोड़ा सा भी अगर इसमें खिंचाव आएगा तो इसका वाइब्रेशन रुक जाएगा। तो हमको थोड़ा सा जो है इसको थोड़ा टाइट करना है। अब ये अगर हम इसको घुमाएंगे ना ऐसे ऐसे करके ऊपर को, तो इधर से भी टाइट होगा, इधर से भी टाइट होगा, ठीक है। थोड़ा सा हम टाइट कर लेते हैं। गिव मी क्लॉथ, गिव मी दैट क्लॉथ। तो ये हम थोड़ा सा इसको स्लिप कर रहा है ना, तो ये नया, मेरे हाथ भी थोड़े से चिकने हैं। और एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ, बोलना चाहता हूँ, ये काम कर रहे हैं, बात भी करते रहेंगे लेडीज़ लोगों को। बोले यार जब ये बताओ, जब आप लोग मास्क लगाते हो तो लिपस्टिक क्यों लगाते हो? पता है कितना मास्क धोने में कितनी दिक्कत होती है? अब समझ जाओ आप क्यों बोल रहा हूँ मैं ऐसे। तो ठीक है, मेरे हिसाब से ये टाइट। दोस्तों अभी थोड़ा मैंने बीच में वीडियो रोका था, क्या हुआ था कि ये जो नट है ना, ये वाला, ये इधर से हो गया था। अब कोई सामने से देखेगा तो ये बड़ा गंदा दिखाई देगा, तो ये थोड़ा सा मैंने खोल के जो है ना ये फिर नट इधर से डाला है, ठीक है ना। वो खांचा भी वो वैसे ही है, तो ये भी बदलना पड़ा, क्योंकि ये इधर से गहरा है, इधर से नहीं जा रहा था, ये थोड़ा सा ये हो गया था। बाकी ठीक है, बाकी घुमाएंगे आ रही, ओके। इसको डाल देंगे ऐसे, गुड, ऐसे इसको टाइट करने के लिए है ये गया, ओके। अब इसको हम सब ये कि ये जो है रोड ये थोड़ा पतला है, और इसका जो वो है कहना चाहिए उसको खांचा, वो थोड़ा बड़ा है। तो इसके अंदर रबड़ आया था, उसमें डाल के टाइट करने के लिए, लेकिन वो थोड़ा फिर भी लूज था। तो मैंने उस पर टेप लगाया, वो जो इलेक्ट्रिक वायर पे लगाते हैं, टेप लगा के थोड़ा सा उसको मोटा करके फिर वो लगा के हो गया, ठीक है। अब इसको टाइट करना है, ठीक, अभी ठीक है बराबर। अब इसमें हम मोबाइल डाल के हम ये तो ये कुछ नहीं, बहुत सिंपल है, ये देखिए। इसमें आप टैब भी लगा सकते हैं, इतना बड़ा 7-8 इंच का बराबर। अब इसकी एक चीज़ हमको देखना है कि इसका आवाज़ नहीं, इसका हम देखेंगे वाइब्रेशन, कुछ कम हुआ कि नहीं हुआ, ओके। मैं स्टार्ट करता हूँ। हुआ कम, लेकिन मैं समझता हूँ कि 40% कम हुआ,
नहीं, वो हैंडल ही चेंज कराना पड़ता है, लेकिन फिर भी 40% बहुत होता है उसके मुकाबले, नॉर्मल बाइक के मुकाबले 20% ज़्यादा बस, आप समझो। वाइब्रेट तो सभी करती हैं, ये थोड़ा ज़्यादा करेगी और कुछ नहीं। तो ठीक है, ये आज का था। बाकी